ढेर सारे गिफ्ट मिलने वाले हैं। न्यू ईयर ऑफर चला रहा हूँ अभी इस टाइम, और आपके लिए लेके आया हूँ डेल लैटिट्यूड 5400 मॉडल आया हुआ है, एकदम प्रीमियम क्वालिटी का। आप देख सकते हैं एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन i5 8 जनरेशन 8GB रैम है, 256GB SSD है और बिग टच स्क्रीन के साथ होने वाला FHD डिस्प्ले है। और इस लैपटॉप के साथ में मिलने वाले ढेर सारे गिफ्ट मिलने वाले हैं। न्यू ईयर ऑफर चला रहा हूँ अभी इस टाइम पे स्टार्ट हो गया है। 5 गिफ्ट मिलने वाले हैं भैया। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेस्ट लैपटॉप सोल्यूशन।